अस्सलाम वालेकुम गाइस, उम्मीद करते हैं आप लोग खैर से होंगे। अल्लाह पाक आपको अपने ईमान में रखे। ले जी माशाल्लाह, आज हमारे पास एक नया पेयर आया है, चेरी सेटिनेट। माशाल्लाह कलर बड़े खूबसूरत हैं। ये देखें माशाल्लाह, ये नया पेयर हमने लगाया चौथा। तो उम्मीद है कि इसमें बड़ी अच्छी भीड़ आएगी हमारे पास। तो अल्लाह पाक आपको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। अगर पेयर पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर लाजमी करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।